हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पे, जहाँ पे करते हैं हर प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग, देखते हैं कि इसकी क्वालिटी क्या वो अपने बातों पे सही उतरता है या नहीं, और जो उसका प्राइस है वो जस्टिफाइबल है कि नहीं। तो आज ले गया आ गया हूँ मैं इंटेक्स का कीबोर्ड एंड माउस। देखने वाले हैं ये कैसा है, इसके फीचर कैसी है, इसकी क्वालिटी कैसी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले बॉक्स को करते हैं कट। तो पैकिंग काफ़ी अच्छे से की हुई है इसकी, और यहाँ से प्रोडक्ट को निकालते हैं। बॉक्स को करते हैं साइड। देखिए इसका मॉडल नंबर जो है वो है ITKV334। ओके, ये गेमिंग कीबोर्ड और माउस कॉम्बो है। इसके कुछ फीचर को हाईलाइट किया गया है। यहाँ पे इंटरफेस देखिए USB 2.0 को दिया गया है। मेरे हिसाब से अगर ये 3.0 होता तो ज़्यादा बेटर था, बट हाँ, प्राइस पॉइंट ऑफ व्यू इट्स ओके। और मैं आपको बताऊंगा एंड में वीडियो के कि मुझे कितना प्राइस पड़ा और आप इसको कहाँ से बाई कर सकते हैं बेस्ट प्राइस पे। यहाँ पे इंटेक्स की ब्रांडिंग की हुई है। पावर कंजप्शन जो है वो 50 मिली एम्पियर रहेगा। केबल लेंथ 1.5 मीटर का दे रखा है, जो मोर देन इनफ है। कीबोर्ड डायमेंशन जो है वो 436, 131, 25 mm का इन लेंथ, ब्रेथ और हाइट जो है इसकी 25 mm है। साथ में इसका मिलता है आपको ऑप्टिकल माउस। इसका लाइफ टाइम जो देख सकते हैं, जो यूजेज है इसकी लाइफ साइकिल, वो से 160 है, तो बहुत ही ज़्यादा है, मोर देन इनफ है। पावर कंजप्शन बहुत ही लाइट है। माउस डायमेंशन जो दे रखा है 126, 70 और 40 mm का दे रखा है। कीबोर्ड का जो वेट है वो 514 ग्राम का है, और टोटल बॉक्स 620 का दे रखा है। ओके, बट कीबोर्ड आपको कहीं पे रख के यूज करना है, सो 514 ओके, बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कम नहीं है। तो चलिए, इसके साथ में प्रोडक्ट के ऊपर में आपको मिलती है 1 ईयर की वारंटी। ठीक है, और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो प्राइस कोट किया गया है वो 1899 दिया गया है, इंक्लूसिव ऑल टैक्सेस। मैं आपको बताऊंगा बेस्ट प्राइस मुझे कितने का पड़ा और आप कहाँ से बाई कर सकते हैं, वो लिंक दे दूंगा। बाकी मेड इन इंडिया प्रोडक्ट को यहाँ पे हाईलाइट किया गया है, और बाकी इसके कुछ की फीचर को यहाँ पे बॉक्स के साइड में दिया गया है। ऑप्टिकल माउस को, प्रिसाइज ट्रैकिंग, बेस्ट गेमिंग माउस, डेडिकेटेड पॉज बटन, 1.2 मीटर का जो केबल लेंथ है, इनको दिया गया है। बस बाकी छोटी मोटी ज्ञान की बातें दे रखी हैं। और ये देखिए, ये जो कीबोर्ड आता है आप देख सकते हैं, ये RGB कलर को करता है, रेड, ग्रीन और ब्लू, ये 3 कलर को क्या है इसके अंदर में हाईलाइट किया गया है। मतलब कीबोर्ड के डिफरेंट डिफरेंट पोर्शन पे ये तीनों कलर जो है वो आपको रिफ्लेक्ट होंगे, तो नाइट टाइम में काम करने में ईजी होगा। सिमिलरली माउस को देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा ब्लू शेड में यहाँ पे लाइट दिया गया है, गेमिंग को हाईलाइट करने की पूरी कोशिश की गई है। तो बॉक्स के अंदर देखते हैं। इसको यहाँ से ओपन कर लिया, और अभी आपको देखने में बिल्कुल एक नॉर्मल कीबोर्ड जैसा ही दिख रहा होगा। तो इसको चलिए ओपन करते हैं। ठीक है, इसके केबल को यहाँ पे दिया गया है। ये एक बी पोर्ट केबल है। कुछ दिन बाद जल्दी आपको सी पोर्ट केबल भी दिखेंगे, तो आप कीबोर्ड के साथ, सॉरी, मोबाइल के साथ में पेयर कर सकते हैं इसको, अगर ब्लूटूथ नहीं भी है। हाँ, ठीक है। ये थोड़ा सा अभी लग रहा है कि बहुत फ्री नहीं है, बट आई थिंक कुछ टाइम यूज़ करने के बाद में ये हो जाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए बटन नहीं है, इंटेक्स के ब्रांडिंग को हाईलाइट किया गया है, बटन्स ठीक है, और यहाँ पे इंडिकेटर्स दे रखे हैं गिराने के लिए। बाकी शिफ्ट टैब और बाकी जो बटन्स है अच्छे दिख रहे हैं। कॉम्पैक्ट बनाया गया, बहुत बड़ा जो कीबोर्ड होता है, बल्कि कीबोर्ड नहीं है, तो आई थिंक ये ठीक है, ना छोटा है ना बड़ा है, बट आई थिंक थोड़ा सा टाइम लगेगा आपके हाथ को बैठने में, और उसके बाद आपको यूज़ कर सकते हैं। केबल लेंथ ओके, इसको भी चेक कर लेते हैं। लेंथ काफ़ी अच्छा है, देख के समझ में आ रहा है। क्वालिटी एवरेज है, ना बहुत अच्छी है ना बहुत ख़राब है, तो मैं इसको बोलूँगा कि ये एवरेज क्वालिटी है, बहुत अच्छी नहीं है बहुत ख़राब भी नहीं है। तो अभी देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। ये लाइट हल्का सा डार्क कर रखा है मैंने, कैमरे के लाइट को बंद कर दिया है,
और देखिए काफ़ी अच्छे से सारे लेटर क्या रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, मतलब आप नाइट में काम करेंगे तो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। और ये अच्छा इधर ब्लू दे रखा है, फिर आपका ग्रीन लाइट है और इस तरफ से रेड है। और अगर मैं माउस की तरफ आता हूँ तो माउस का क्या है, लाइट फ्लोटिंग लाइट है, ये जो है ना चेंज हो रहा है। देखिए मैंने मूवमेंट पे, जैसे मैंने फिंगर टच किया, अभी आप देख रहे हैं इसको मैं हल्का सा मूव करूँगा, अभी रेडिश हो गया, पिंक सेट हल्का सा, आप देख रहे हैं, फिर ये लाइट हो जाएगा, थोड़ा सा येलो हो रहा है, हाँ, क्लिक करने के हिसाब से चेंज हो रहा है मूवमेंट पे। तो गेमिंग थीम को मेंटेन करने की पूरी कोशिश की गई है। तो प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है, इसको डेफिनेटली आप बाई कीजिए। मैंने इसको बाई किया फ्लिपकार्ट के ऊपर से और मुझे पड़ा है 599 रुपीज़ का। तो 1899 का प्राइस था, मुझे ऑफर में 599 पड़ा। मैं लिंक शेयर कर दूंगा और पसंद आए तो आप खरीदिए, नहीं तो आप दूसरा भी देख सकते हैं, क्योंकि किसी तरह का ये प्रमोशन वीडियो नहीं है, मैंने खुद के पैसे से इसको खरीदे हैं। स्टे ट्यून्ड, थैंक यू।